अब गाय से टकरा गई वंदे भारत ट्रेन। 2 दिन पहले भैंस से टकराई थी ट्रेन। हालांकि रेल मंत्री कह रहे हैं कि ट्रेन पूरी तरह से मजबूत है। ट्रेन मजबूत है, सिर्फ आगे का हिस्सा बदला गया है। सुनिए रेल मंत्री का ये बयान। ट्रेन बहुत मजबूत है और जो सामने वाला फ्रंट होता है वो फ्रंट इसी हिसाब से डिजाइन किया जाता है कि अगर बाय चांस कहीं पे टकराया जाए तो केवल फ्रंट पोर्शन हटे और उसकी जगह नया फ्रंट लग जाए। ट्रेन अपनी तरफ से पूरी तरह से मजबूती से बनती है। ये सारी ग्लोबल डिजाइन्स हैं, इसी तरह से ग्लोबल डिजाइन सभी